Hey everyone, welcome to Spill B. Let's talk about Himadri Patel and Shai Styles. Beech mein Dareeba Himadri ke launch ke waqt Himadri ke baare mein bhi spoke. We discussed how a venture is getting a lot of backlash. Kaafi expensive range mein Himadri sarees and other outfits sell kar rahi thi. Like 10,000 to 20,000 ke range mein wo basic sarees sell kar rahi thi. And even Himadri ki khud ki audience bhi comments via continuously use hi bata rahe the that her price point is not justified. Ultimately, Himadri has now taken those feedbacks into consideration and usne apna price point kam karne ka decision liya hai. And that is a great thing. This shows that Himadri feedbacks le rahi hai apne audience se. Already jo collections past mein live ho chuke hai na uske price point mein changes nahi hua hai. But new collections ek reasonable range mein Himadri ne launch karne ka try kiya hai. Phool se pyari collection jo ek summer collection hai wo kuch din pehle launch hua tha. Aur ye rahe kuch outfits wo collection se. Agar aap pricing dekhoge to mostly sare outfits ka price Himadri ne 2000 ke niche rakha hai. And so there is a big difference jo is baar ke collection mein dekhne mila hai. Initially shayad launch ke waqt ek high end brand ki tarah Himadri apna pricing rakhne ka plan kari hogi. But now she is changing that strategy. Maybe public's response made her realize that her fans want to buy from her, but currently they can't because unke budget mein fit nahi baith raha. But for some reason, even after changing her strategy, she was getting hate. See, some fans though appreciated Himadri for taking feedbacks and making changes, but still there were people who were hating on her and not happy with the new collection. Ek post Himadri ne dala tha saying all under rupees 2000, jiske niche log likhne lage, fir bhi costly hai, thoda aur kam karo. I think under 200. By the way, not interested in your brand. According to quality, their prices are so high. इतना महंगा कौन बेचता है? In short, अभी भी कई लोगों का यही opinion है कि ये सारे outfits costly है and reasonable नहीं. पर यहाँ पे इन माई ओपिनियन आई फील वी कांट एक्सपेक्ट कि Himadri अपने क्लोथ्स के प्राइसेस 200 या 500 के रेंज में रखे. पीपल हु फील कि ऐसे सिमिलर आउटफिट्स दूसरे जगह पे 200 रुपए के मिल जाते हैं उन्हें ये भी समझना पड़ेगा कि वो फैक्ट्री मेड आउटफिट्स होते हैं. जब आप बल्क में सेम पैटर्न के क्लोथ्स बनाते हो ना तब कॉस्ट कम गिरता है हर पीस का एंड इसी वजह से वैसे लोग अपने कलेक्शन ऑनलाइन इतने कम प्राइस में बेच पाते हैं. बट Himadri के केस में आई फील फैक्ट्री एंड कारीगर का कॉम्बिनेशन वो यूज़ करती होगी. ड्रेस मेकर्स को भी पीस के अकॉर्डिंग Himadri को पे करना पड़ता होगा, फिर मटेरियल का कॉस्ट. एंड अभी जस्ट उसका ब्रांड शुरू हुआ है तो ऑफकोर्स बल्क में वो कपड़े बना के स्टॉक नहीं कर सकती, जिस वजह से पर पीस का कॉस्ट उसे ज़्यादा पड़ता होगा. सो वेन यू से दैट कि 200 या 300 में ये आउटफिट बेचना चाहिए तो वो Himadri के लिए पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि फिर वो कारीगर को क्या देगी? इतने कम में इफ शी सेल्स देन शी हैज़ टू अंडरपे द वर्कर्स इन ऑर्डर टू रिड्यूस द कॉस्ट, विच टू बी ऑनेस्ट इज समथिंग जो शीन जैसे ब्रांड्स करते आ रहे हैं एंड उसके लिए उन्हें सालों से बैकलैश मिल रहा है. एंड जो भी लोग अपने वर्कर्स को अच्छा पे करते हैं ना उनके आउटफिट्स का कॉस्ट अल्टीमेटली ज़्यादा हो जाता है. तो एवरीवन नीड्स टू अंडरस्टैंड दिस कि आउटफिट बनाते वक्त एक कॉस्ट इनकर होता है एंड उसके बाद प्रॉफिट मार्जिन रख के ही कोई सेलर कुछ भी सेल करेगा. एंड सेम Himadri इज ऑल्सो डूइंग. मे बी 1000 के नीचे आउटफिट सेल करना उसके लिए अभी पॉसिबल नहीं होगा, जिस वजह से ये कलेक्शन में उसने 1500 से 2000 का प्राइस पॉइंट चुना है. हाँ, अगर इस बार भी 15,000 या 20,000 का ही प्राइस पॉइंट होता तो ऑडियंस का डिसअपॉइंट होना बनता है. बट नाउ दैट इज नॉट द केस. तो हमें भी वो स्टबननेस नहीं दिखाना चाहिए. जब ब्रांड लॉन्च हुआ था तब जो ओपिनियन फॉर्म हुआ था कि इट इज़ ओवर प्राइस, वही ओपिनियन लेके बैठेंगे देन दैट विल बी अनफेयर. हर वेंचर में एक लर्निंग फेज होता है. कई ब्रांड्स ने अपने प्राइसिंग स्ट्रैटेजी कितने बार बदले हैं. कुछ इनिशियली जब स्टार्ट करते हैं तब बहुत ज़्यादा लोअर प्राइस पे स्टार्ट करते हैं एंड देन दे रियलाइज कि इट इज़ नॉट वर्किंग फॉर देम एंड हेंस बाद में अपना प्राइस बढ़ा देते हैं. एंड कुछ एट टाइम्स हायर प्राइसेस कोट कर देते हैं बट मार्केट के रिस्पॉन्स के अकॉर्डिंग फिर प्राइस कम कर देते हैं. सो वी शुडंट बी होल्डिंग अ ग्रज अगेंस्ट Himadri फॉर ओवर प्राइसिंग हर आउटफिट्स इनिशियली. इट इज ओके, शी इज अंडरस्टैंडिंग हर ऑडियंस नाउ एंड एक डिफरेंस देखने मिल रहा है इस बार के कलेक्शन में. शी हैजंट इग्नोर द फीडबैक दैट शी गॉट एंड आई अग्री दैट कि मे बी अभी भी कुछ लोगों के लिए ये महंगा होगा, बट ऐसे भी लोग हैं जिन्हें ये प्राइस पॉइंट अभी फेयर लग रहा है एंड दे आर हैप्पी. सो धीरे धीरे करके जब और भी बल्क में Himadri क्लोथ्स प्रोड्यूस करने लगेगी तो हो सकता है कि वो डिस्काउंटेड प्राइस में अपने आउटफिट्स बेच सकती है. देन और एक इन्फ्लुएंसर ने अपना एक क्लोथिंग ब्रांड स्टार्ट किया है जो है Shai Styles. Shai Styles लेबल करके एक ब्रांड शी हैज ओपन. वैरायटी है यहाँ पे एंड प्राइस रेंज 1000 से 5000 के बीच में है. ऑलमोस्ट सारे आउटफिट्स 5000 के अंदर है बट पीपल आर नॉट हैप्पी विद Shai Styles ऑल्सो. इनके केस में लोगों की ओपिनियन दो कैटेगरी में डिवाइडेड है. एक कैटेगरी जिन्हें उसका समर कलेक्शन बहुत बोरिंग लगा एंड दे वर नॉट इम्प्रेस्ड एंड दूसरा कैटेगरी जिन्हें Shai Styles के आउटफिट्स महंगे लगते हैं. जैसे कि ये कुर्ता सेट जो था ना उसका प्राइस 3800 कुछ था. ये पीस जैसे ही लॉन्च हुआ लोग कमेंट्स में ना खुश दिखे. कुछ इस तरीके के कमेंट्स आने लगे, इट इज नॉर्मल फैब्रिक नॉट टू फैंसी, ओवर प्राइस नहीं चलेगा. देन कुछ लोग पर्सनल कमेंट्स भी करने लगे कि मैडम माना आपके पास ज्यादा पैसा है लेकिन लोगों के पास हराम की कमाई नहीं है, मीशो पे 999 रुपीज़ का मिल रहा है इससे भी बेटर, बेसिक कपड़ों के लिए इतना ही प्राइस आप खुद खरीदती क्या. ऐसे फीडबैक्स मिलने की वजह से नए कलेक्शन में Shai Styles ने भी अपना प्राइस कम कर दिया था. रिसेंटली उसने समर कलेक्शन लॉन्च किया एंड उस पर दो प्राइस के मामले में लोगों ने अपना डिसअपॉइंटमेंट नहीं दिखाया बट दे वर नॉट इम्प्रेस्ड बाय द डिजाइंस.
अभी कुछ लोग यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि शाह स्टाइल्स का खुद का एक ब्रांड वैल्यू है, तो अगर वो थोड़ा ज्यादा प्राइस में अपने प्रोडक्ट सेल कर रही है तो इट इज फेयर, बिकॉज इतने सालों से शी इज वर्किंग एंड एक ब्रांड उसने अपने नाम का क्रिएट किया है। तो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि अगर आपके ब्रांड वैल्यू का रिस्पेक्ट दूसरे लोग करें तो आपको भी अपने ब्रांड वैल्यू में कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए। इफ यू आर स्टार्टिंग अ वेंचर एंड चार्जिंग कस्टमर्स अ प्रीमियम प्राइस, दो शाही के आउटफिट्स इतने भी एक्सपेंसिव एंड में नहीं है, बट स्टिल इफ यू वॉन्ट्स टू चार्ज समवन 4-5K रुपीज, देन उसे बेसिक कस्टमर एक्सपीरियंस अच्छा रखना ही पड़ेगा। आप वो भी नहीं करोगे एंड एक्सपेक्ट करोगे कि कस्टमर 5,000 रुपीज़ दे देगा जस्ट बिकॉज आपका ब्रांड वैल्यू है, तो कैसे होगा? अभी जिनको कॉन्टेक्स्ट नहीं मिल रहा कि कौन सी यूजर एक्सपीरियंस के बारे में आई एम टॉकिंग, तो इट इज अबाउट शाही स्टाइल्स लेबल का वेबसाइट। देयर वेबसाइट इज नॉट एट ऑल यूजर फ्रेंडली एंड वेबसाइट में बेसिक एरर्स है जो इजी फर्स्ट टेस्टिंग में किसको भी दिख जाएगा। एंड इन्फ्लुएंसर ब्रांड के कैटेगरी में ना सारा सरोज का वेबसाइट यू शुड सी, बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज उसने नहीं किया है। इम्पल्स कॉफी का क्लास वेबसाइट उसने बनाया है, तो ये जो चीज है ना वो शाही स्टाइल्स ने नहीं किया है। यहाँ पे यू हैव टू अंडरस्टैंड कि हम इन्फ्लुएंसर्स को कंपेयर नहीं कर रहे, ब्रांड्स को कर रहे हैं। ये शाही स्टाइल्स का वेबसाइट है, आप यहाँ देख सकते हो रिफंड रिटर्न पॉलिसी इनका बिल्कुल अच्छा नहीं है। दे आर सेइंग कि अगर आपको कुछ भी एक्सचेंज करना है तो पहले तो आपको खुद शिप करना पड़ेगा उनके एड्रेस पे, शिपिंग चार्जेस आपको इनकर करना पड़ेगा, तो इनका लॉजिस्टिक्स बिल्कुल अच्छा नहीं है। फिर रिटर्न पॉलिसी तो और कॉम्प्लिकेटेड है, रिटर्न करना है तो तुम्हें ही एड्रेस पे तुम्हारा पार्सल वापस भेजना पड़ेगा, एन एड्रेस यहाँ पे दिया नहीं है। देन हम इंस्पेक्शन करेंगे कि रिजेक्ट करना है कि रिफंड देना है। अभी ये मैटर में अगर उन्होंने रिफंड रिजेक्ट किया तो कस्टमर को क्या करना है? दे हैव नॉट मेंशनड एनीथिंग अबाउट इट, लाइक प्रोडक्ट भी लोगे एंड रिफंड भी नहीं दोगे, तो व्हाट कस्टमर इज सपोज टू डू? एटलीस्ट मेंशन दैट। 5,000 रुपीज में भी इनके लिए बड़ा अमाउंट नहीं होगा बट बहुत लोगों के लिए है, तो इतना कर्टेसी किसमें भी होना चाहिए कि पैसों के मामले में वो क्लैरिटी दे अपने कस्टमर्स को। ऐसा आधा अधूरा इन्फॉर्मेशन देना फिर ब्रांड वैल्यू कस्टमर्स आपका समझेंगे ये एक्सपेक्ट करना, दैट इज कम्प्लीटली अनफेयर। ईमेल एड्रेस की जगह पे ईमेल मेंशन नहीं किया गया है, ज्यादा टाइम नहीं लगता ईमेल डालने में, एंड मोबाइल पे अगर ये वेबसाइट आप ओपन करने का ट्राई करोगे देन इट इज वेरी डिफिकल्ट, लाइक स्मूथ नहीं है एक्सपीरियंस। एंड आई अग्री टू दिस कि सिर्फ शाही स्टाइल्स का नहीं बट कई इन्फ्लुएंसर ओन ब्रांड का रिटर्न रिफंड पॉलिसी ना काफी कॉम्प्लिकेटेड होता है, बट उनके वेबसाइट पे एटलीस्ट डिटेल्स तो मेंशन होता है। वेबसाइट इज लाइक द फेस ऑफ योर ब्रांड, पीपल आर गोना बिल्ड अ परसेप्शन बेस्ड ऑन दैट। एंड ये लॉजिस्टिक्स का इशू ना जनरली इन्फ्लुएंसर ओन ब्रांड में ही दिख रहा है। कई ऐसे स्टार्टअप्स हैं जो नए हैं बट स्टिल उनका लॉजिस्टिक्स अच्छा है। इंडिया में कई लॉजिस्टिक कंपनी है, अगर आप उनके साथ पार्टनर अप कर लेते हो ना तो वो शिपमेंट का पूरा देख लेता है। मंथली उनका एक पर्टिकुलर कॉस्ट होता है जो आपको देना पड़ता है, बट अगर आप अपने कस्टमर से एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो प्रीमियम चार्जेस देंगे तो एटलीस्ट आप सर्विसेज तो दो। एंड यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस डिस्कशन इज लाइक अ फीडबैक, एनी इन्फ्लुएंसर हु इज प्लानिंग टू स्टार्ट अ वेंचर शुड बी ओपन टू टेकिंग फीडबैक। अगर आप फॉरेन इन्फ्लुएंसर्स को देखोगे ना तो उनके ब्रांड में छोटा सा भी अगर इशू आता है ना तो उन्हें काफी ज्यादा बैकलैश मिलता है, बट हमारे यहाँ ऑडियंस अंडरस्टैंडिंग है। फिर भी आई फील कि बेसिक सर्विसेज अपने कस्टमर्स को देना इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर दूसरे प्लेटफॉर्म्स इजी रिटर्न एंड रिफंड दे रहे हैं, स्टिल आपके फैंस आपको सपोर्ट करने के लिए आपसे कुछ ऑर्डर कर रहे हैं, देन प्रॉपर इन्फॉर्मेशन वेबसाइट में लिखने में भी अगर आप लेजीनेस दिखाओगे तो दैट इज नॉट अ गुड फर्स्ट इंप्रेशन। शाही स्टाइल्स ने कुछ 4 साल पहले मेकअप स्टोरी करके एक लिक्विड लिपस्टिक के ब्रांड को भी लॉन्च किया था, एंड तभी अकॉर्डिंग टू मी काफी फॉल्स क्लेम्स भी उसने किए थे दैट द फॉर्मुलेशन इज अमेजिंग एंड लिक्विड लिपस्टिक का क्वालिटी भी अच्छा है। उसने काफी महीने लगा दिए थे उसे बनाने में, और वो तभी ना एक ब्यूटी इन्फ्लुएंसर्स थी, मेकअप वगैरह रिव्यू करती थी। तो ये था शाही स्टाइल्स का लिक्विड लिपस्टिक, एंड ये लिपस्टिक 300 रुपीज में शी वाज सेलिंग। लिपस्टिक एक्सपेंसिव नहीं था, नॉर्मल रेंज में था, बट प्रॉब्लम तभी ये था कि ये जो लिपस्टिक था ना दैट वाज एक्सट्रीमली ड्राइंग, द फॉर्मुलेशन वाज वेरी बैड। अगर आपको याद होगा जब हुडा ब्यूटी आया था ना उस एरा में इंडिया में काफी फेक हुडा ब्यूटी लिपस्टिक्स बेचे जा रहे थे, पैकेजिंग से ही समझ आता था कि वो रियल नहीं है, एंड उसका जो फॉर्मुलेशन था ना वो भी बिल्कुल अच्छा नहीं था। तो मेकअप स्टोरी का भी सेम पैकेजिंग था एंड फॉर्मुलेशन भी ऑलमोस्ट सिमिलर था, एज इफ उसने सेम मैन्युफैक्चरर चूज किया है। एनी अजम्पशंस मत रखो कि सिर्फ चाइना के फैक्ट्री में ऐसे डुप्लीकेट प्रोडक्ट्स बनते हैं, इंडिया में भी कई फैक्ट्री है जहाँ पे ये बनता है। एंड इस लिपस्टिक में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स है वो भी प्रॉपरली मेंशन नहीं था। एंड आई अंडरस्टैंड दिस कि 4 ईयर्स पहले इंग्रेडिएंट्स के बारे में लोग इतने अवेयर नहीं थे, मे बी शाही स्टाइल्स भी नहीं होगी, बट अंडरलाइन पॉइंट यहाँ पे ये है दैट फॉल्स क्लेम्स जब आप करते हो देन दैट इज रॉन्ग। वो भी आप तभी एक ब्यूटी इन्फ्लुएंसर थे, एंड ये फॉर्मुलेशन की वजह से ही लोगों को लिपस्टिक्स इतने पसंद नहीं आए, एंड इस वजह से शाही स्टाइल्स ने ये वेंचर बाद में डिसकंटिन्यू कर दिया। अभी ये जो नया वेंचर है शाही स्टाइल्स लेबल, उसके पेज को देख के आई फील कि आउटफिट्स ब्यूटीफुल है, वो वैरायटी प्रोवाइड करने का ट्राई कर रही है, जस्ट दैट आई फील कि यूजर एक्सपीरियंस इतना ग्रेट नहीं है उसके वेबसाइट पे, अमाउंट के अकॉर्डिंग सर्विसेज नहीं दिया जा रहा। एंड यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस ऑल्सो कि ये डिस्कशन किसी पर्सन के बारे में नहीं है बट ब्रांड्स जो है ना उसके बारे में है। जैसे मार्केट में दूसरे कोई भी कंपनी या ब्रांड के बारे में जैसे हम बात करते हैं, सिमिलरली इन्फ्लुएंसर्स के ब्रांड के बारे में भी यहाँ पे वी आर डिस्कसिंग। डजंट मीन कि वो इन्फ्लुएंसर कुछ बुरा कर रहा है, इट इज जस्ट अबाउट देयर बिजनेस। सो या दैट्स इट फॉर दिस वीडियो, डू लेट मी नो कि ये जो इन्फ्लुएंसर ओन ब्रांड्स है इनके बारे में आपका क्या कहना है। इफ यू वॉन्ट यू कैन फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें, और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। थैंक यू।